अस्सलाम वालेकुम, क्या हाल है, कैसे हैं? ठीक है, उम्मीद करती हूँ आप सब खैर खैरियत से होंगे। आज हम बना रहे हैं एक नए स्टाइल में चिकन वेजिटेबल पराठा, जिसको बनाने के लिए शिमला मिर्च, बंद गोभी और आलू और चिकन का हम इस्तेमाल करेंगे। चाहें तो आप सब्जियां चेंज कर सकते हैं। यहाँ पर जी सारी सब्जियों को धोकर हमने काट लेना है। फिर एक पैन में हमने यहाँ पर डाल दिया है चिकन और सौते किया है, और साथ ही बंद गोभी और शिमला मिर्च डालकर भी उसको भी हमने हल्का सा पकाना है। इसका कच्चापन दूर करना है। और फिर हम इसमें डालेंगे काली मिर्च, और इसको और ही अच्छा खूबसूरत सा पकाने के लिए हमें इसमें डालेंगे हरा धनिया। अगर आपको ये हमारी रेसिपी अच्छी लगी तो लाइक करें, शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब कर दें। यहाँ पर जी जो हम स्पाइसेस डाल रहे हैं, हाफ़ टी स्पून मैंने काली मिर्च डाली है, और साथ ही थोड़ा सा हमने सॉल्ट का इस्तेमाल किया है, और साथ ही हमने ज़ायके और खुशबू को इन्हेंस करने के लिए चाट मसाले का इस्तेमाल किया है। यहाँ पर जी खूबसूरत सा हमारे ये देखें जी सब्जियों और चिकन का कलर कितना अच्छा है। और जो हमने आलू थे उनको उबाल लिया था, चाहे तो आप फ्राई कर सकते हैं। इनको सबको अच्छा सा मिक्स करना है। मिक्स करने के साथ इसको हमने ठंडा कर लेना है। 2 अदद हमने वाइट आटे का हमने पेड़े लिए हैं, इनको बेल लें खूबसूरत सा अच्छा सा। हमने रोटी तैयार कर लेनी है। पिन रोलर की मदद से हमने तैयार कर लेना है रोटी को। और यहाँ पर जी हमने मेयोनीज़ और केचप की एक सॉस तैयार की है, जो हम इस फिलिंग के लगाएंगे। अगर आपको ये हमारी रेसिपी अच्छी लगी तो लाइक करें, शेयर करें और सब्सक्राइब कर दें। मेरे चैनल को ज़्यादा से ज़्यादा सब्सक्राइब कर दें। मुझे जिन लोगों ने शेयर किया है, मेरे चैनल को सब्सक्राइब किया है, और जो जितने हमारे व्यूज़ देखते हैं, इनको हम शुक्रिया कहते हैं। आपकी सपोर्ट की हमें ज़रूरत है। हमारे चैनल को ज़्यादा से ज़्यादा सब्सक्राइब कर दें। और यहाँ पर जी एक तरफ से हमने पराठे को गोल्डन सा खूबसूरत सा कलर देना है, और साथ ही हमने दूसरी तरफ से भी पकाना है। ये देखें जी हमारे चिकन वेजिटेबल पराठा कितना खूबसूरत। स्टफिंग देखें जी बहुत अच्छी और बिल्कुल नहीं निकली, स्टफिंग बिल्कुल एडजस्ट है। और ये देखें जी बहुत ही खूबसूरत हमने पराठा बनाया है। आप भी ये फैमिली में बनाकर शेयर करें। अगर रेसिपी अच्छी लगी तो लाइक करें। इसी के साथ इजाज़त चाहूँगी। अल्लाह हाफिज़।